हमेशा कोशिश करता है प्रियो कि आपको हमेशा वो हरा कर रखे, आपको आत्मिक क्षेत्र में गिरा दे, आपकी सेवकाई को आपके हाथ से निकाल दे, आपकी बुलाहट आपके जीवन से खत्म कर दे। क्योंकि आपकी जो बुलाहट है वो साधारण नहीं होती है, वो कई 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 हजारों लाखों लोगों को, आत्माओं को बचाने वाली होती है। आपका परिवार को शैतान बिगाड़ना चाहता है। यदि आपके परिवार को बिगाड़ता है तो क्या होता है कि आपकी मिनिस्ट्री भी समाप्त हो सकती है। आपके खुद के जीवन को हताश करना चाहता है, क्योंकि यदि आपकी खुद की जीवन में आप हताश हो जाएंगे और उसकी चाल को अपने जीवन में सफल कर देंगे तो मिनिस्ट्री गई। शैतान कई प्रकार के रूप लेकर हमारे बीच में आता है। वचन की ओर जाएं, 2 कुरिन्थियों उसका 11 अध्याय और उसका 14 पद, जल्दी से खोलें। 2 कुरिन्थियों उसका 11 अध्याय और उसका 14 पद स्क्रीन पर। यहां पे इस प्रकार से लिखा है, और यहां कुछ अचंभे की बात नहीं। क्या अचंभे की बात नहीं है? क्या चकित करने वाली बात नहीं है? हमेशा होता है इसका मतलब कि शैतान आप ही ज्योतिर्मय स्वर्गदूत का रूप धारण करता है। हालेलुया। शैतान ज्योतिर्मय स्वर्गदूत का रूप धारण करता है, इस बात से आश्चर्य ना हो। जी हां मेरे प्रियो, शैतान जो है वो एक अच्छे पवित्र स्वर्गदूत की तरह रूप धारण करता है। वो कैसे? किसी भी जो आज विश्व भर में जो सब यीशु मसीह करके अपने आप को पास्टर बोल के पूरे विश्व भर में बहुत सारे ऐसे लोग टहल रहे हैं जो सच बताएं तो वो प्रभु की सेवा नहीं करते। वो इसलिए टहल रहे हैं कि सेवकाई का काम खत्म हो। वो अपने आप को पास्टर बोलते हैं, लेकिन वो एक भी बात परमेश्वर की नहीं बोलेंगे। वे ऐसी बातें बोलेंगे कि आप निराश हो जाएं। वे ऐसी बातें बोलेंगे कि आप अपनी कलीसिया से अलग हो जाएं। वे ऐसी बातें बोलेंगे कि आपके परिवार में विखंडन हो जाए। जी हां, शैतान भी ज्योतिर्मय स्वर्गदूतों का रूप धारण करने का मतलब सेवक तो होते हैं लेकिन धर्म के सेवक नहीं। चलिए मैं आपको उसी के नीचे का वचन पढ़ता हूं, लिखा नहीं होगा आपने। और 2 कुरिन्थियों उसका 11 अध्याय और उसका 15वां पद हम पढ़ेंगे आपके लिए जल्दी से। 14 के बाद 15 में इस प्रकार लिखा है, इसलिए यदि उसके सेवक भी धर्म के सेवक का रूप धारण करे। किसके सेवक? शैतान के सेवक भी धर्म के सेवक, यीशु के सेवक का सा रूप धारण करे धरे तो कोई बड़ी बात नहीं। फिर से 14 पद से आपको पढ़ेंगे और सचेत करेंगे। यह कोई अचंभे की बात नहीं है, आप चकित ना हो, क्योंकि शैतान आप भी ज्योतिर्मय स्वर्गदूत का रूप धारण करता है। 15वां पद, इसलिए यदि उसके सेवक, किसके सेवक? शैतान के सेवक भी धर्म के सेवक अर्थात यीशु के सेवकों का सा रूप धारण करें तो कोई बड़ी बात नहीं, परंतु उनका अंत उनके कामों के अनुसार होगा। हालेलुया। आप चकित ना हो, जैसे शैतान जैसे गिराया हुआ स्वर्गदूत ज्योतिर्मय अर्थात जो स्वर्ग में स्वर्गदूत हैं उनके साथ रूप धारण कर सकता है, उसी तरह शैतान के सेवक मसीह के सेवकों की तरह रूप धारण कर सकते हैं। यीशु के नाम में आया हूं कह के आपके सामने बोल सकते हैं, लेकिन उनका जो प्रीच होगा, जो उनका काम होगा, वे आपके सामने प्रकट होंगे जब आप समझेंगे ये आवाज किसकी है। जिसका अर्थ हम बोल सकते हैं गलत शिक्षा, झूठे भविष्यवक्ता जिसे बोलते हैं। झूठे भविष्यवक्ता किस प्रकार से उठेंगे? वो इस प्रकार से उठेंगे, वे शैतान के सेवक होंगे लेकिन वो यीशु मसीह के सेवकों की तरह उठेंगे। चर्च की स्थापना करेंगे लेकिन कलीसिया का सही अर्थ उनकी कलीसिया में ना होगा।